والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم كهيجا الله تعالى اللہ تعالیٰ کا سیدنا عیسیٰ علیہ السلام سے مکالمہ اور بات چیت جاری ہے. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو مخاطب کر کے اللہ کیا فرمائیں گے, ہم پیچھے تفصیل کے ساتھ پڑھ چکے ہیں. اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنی نعمتیں یاد دلائیں گے, اور پھر اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں یاد دلا کر اللہ فرمائیں گے کہ اے عیسیٰ, آپ کو اور آپ کی ماں کو لوگ اللہ کے علاوہ معبود بناتے ہیں, تو آپ نے لوگوں سے کہا تھا کہ مجھے اور میری ماں کو معبود بناؤ. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے, اے اللہ میں نے نہیں کہا تھا, آپ پاک ہیں اس سے, آپ کا کوئی معبود ہو, میں نے نہیں کہا تھا, اگر میں نے کہا ہو تو آپ کو اس کا علم ہے. میں نے تو انہیں یہی کہا تھا کہ اللہ کی عبادت کرو جو میرا اور تمہارا رب ہے. تو اللہ فرمائیں گے پھر, قال اللہ ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم, اللہ فرمائیں گے کہ یہ وہ دن ہے, اللہ عیسیٰ سے فرمائیں گے کہ اے عیسیٰ, ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم, یہ وہ دن ہے جس دن فائدہ دے گا سچے لوگوں کو ان کا صدق, فائدہ دے گی سچے لوگوں کو ان کی سچائی. اللہ فرمائیں گے اے عیسیٰ, آج کے دن سچے لوگوں کو ان کی سچائی فائدہ دے گی. سچے لوگ کون ہیں؟ سچے لوگ وہ ہیں جو سچ بولتے ہیں. جو جھوٹ نہیں بولتے, اللہ کو راضی کرنے کے لیے سچ بولتے ہیں اور خلاف واقعہ بات کرنے سے ڈرتے ہیں. سچ بولنے میں یہ بات بھی شامل ہے کہ ایک انسان جب بھی بات کرے تو سچ بولے, جب انسان بات کرے تو سچ بولے اور انسان جھوٹ نہ بولے. یہ بات بھی شامل ہے سچ بولنے میں, اور سچ بولنے کے اندر یہ بات بھی شامل ہے کہ جب انسان منہ سے کہتا ہے کہ میں اللہ پر ایمان لایا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لایا, جب انسان اللہ پر اور اللہ کے انبیاء پر ایمان لانے کا دعویٰ کرے تو انسان پھر اپنے عمل سے اسے سچا کر دکھائے اس دعوے کو, یہ بھی سچ میں شامل ہے. سچائی کیا ہے؟ یعنی سچائی یہ بھی ہے کہ انسان جھوٹ نہ بولے, انسان حقیقت بات کرے, انسان دنیاوی مفادات کے لیے انسان جھوٹ نہ بولے, انسان جھوٹی گواہی نہ دے. تو سچ میں یہ بھی شامل ہے, اور سچ میں یہ بھی شامل ہے کہ ایک انسان جو دعویٰ کرے اللہ اور رسول پر ایمان لانے کا, انسان اس دعوے پر پورا اترے, یہ بھی سچائی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں سچے لوگوں کا ذکر کیا ہے. سچے لوگ کون ہیں؟ میں نے بتایا, ایک تو سچے لوگ وہ ہیں جو سچ بولتے ہیں, اور آپ دیکھیں کہ سچے لوگ کون ہیں. اللہ فرماتے ہیں سورہ حجرات آیت نمبر 15 میں, انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ اولئک ہم الصادقون. اللہ فرماتے ہیں سچے کون ہیں؟ اللہ فرماتے ہیں کہ سچے لوگ وہ ہیں, سورہ حجرات آیت نمبر 15, اللہ فرماتے ہیں کہ سوائے اس کے کہ نہیں, مومن وہ ہوتا ہے جو اللہ پر ایمان لائے, اللہ کے رسول پر ایمان لائے, پھر وہ شک کا مظاہرہ نہ کرے, پھر وہ اپنے مال اور اپنی جان کے ساتھ جہاد کرے اللہ کے راستے میں. اللہ فرماتے ہیں یہ لوگ سچے ہیں. کون لوگ سچے ہیں؟ تو پتہ لگا سچائی صرف یہ نہیں انسان سچ بولے جھوٹ نہ بولے, سچائی میں یہ بھی بات شامل ہے کہ جب ایک انسان نے اللہ اور اللہ کے رسول پر ایمان لانے کا دعویٰ کیا ہے تو انسان پھر اللہ اور اللہ کے رسول پر ایمان لانے کا عملی مظاہرہ کرے, اللہ کے ہر حکم پر عمل کر کے اور اللہ کے ہر منع کردہ چیز سے رک کر انسان کسی قسم کے شک و شبہ کا مظاہرہ نہ کرے اللہ کے وعدوں پر, اور خاص طور پہ جو اللہ نے جہاد کا حکم دیا ہے تو انسان
जान अपनी जान और अपने माल के साथ अल्लाह के रास्ते में जिहाद करे, अल्लाह फरमाते हैं ये लोग सच्चे हैं। सूरह हशर में अल्लाह ताला सहाबा के नाम का जिक्र करते हुए फरमाते हैं, अल्लाह फरमाते हैं माल फै का जिक्र है सूरह हशर में। माल फै एक माल गनीमत होता है जो काफरों से लड़कर हासिल किया जाता है, उसकी अपनी तकसीम है अपने ख़ास अंदाज की। और एक माल वो होता है जो काफरों से लड़ाई के बग़ैर हासिल होता है, काफिर लड़ाई से पहले ही हथियार डाल देते हैं तो उसको माल फै कहते हैं। तो माल फै अल्लाह फरमाते हैं वो अल्लाह और रसूल का है, और अल्लाह और रसूल किसको दें तो अल्लाह फरमाते हैं वो माल फै किन लोगों के लिए है, लिलफ़ुक़रा अल-मुहाजिरीन अल्लज़ीन उख़रिजू मिन दियारिहिम व अमवालिहिम। ये माल फै उन मुहाजिरीन फ़ुक़रा के लिए है, उन हिजरत करने वाले फ़ुक़रा के लिए है जो अपने घरों से और अपने मालों से निकाल दिए गए, यानी मक्का मुकरमा में उनके पास घर भी थे और उनके पास माल भी थे, लेकिन उनको ईमान लाने की वजह से अल्लाह के दीन पर अमल करने की वजह से उनको उनके घरों से भी निकाल दिया गया और उनको उनके मालों से भी निकाल दिया गया, घर भी कब्ज़े में कर लिए गए, माल भी कब्ज़े में कर लिए गए। तो अल्लाह फरमाते हैं माल फै उन फ़कीर मुहाजिरीन का है जो अपने घरों से और अपने मालों से निकाले गए, यबतगून फ़ज़लन मिन अल्लाह, वो तलाश करते हैं अल्लाह का फ़ज़ल, व रिज़वानन और अल्लाह की रज़ा, व यंसुरून अल्लाह व रसूला, और वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मदद करते हैं। अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मदद करते से क्या मुराद है? जिहाद मुराद है। अल्लाह फरमाते हैं उलाइका हुमुस सादिकून, ये लोग सच्चे हैं, असल सच्चे ये लोग हैं। तो सच्चाई से मुराद सिर्फ सच बोलना नहीं है, यानी इंसान जब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़े तो इंसान उसका अमली मुजाहिरा करे, ये है असल सच्चाई। और इसके अंदर सच बोलना भी शामिल है, और यानी इंसान गोया कि अल्लाह की हर बात माने और अल्लाह के हर हुक्म पर अमल करे, और इंसान अल्लाह के हर नाफरमाने से बचे। तो असल सच्चाई ये है जिसके अंदर अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अहकाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना। तो यहाँ अल्लाह फरमाएंगे सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम से, क़ाल अल्लाहु, अल्लाह फरमाएंगे हाज़ा यौमु यन्फ़ाउ सादिकीन सिदकुहुम, ये वो दिन है जिस दिन सच्चों को उनकी सच्चाई फ़ायदा देगी। तो क़्यामत के दिन सच्चे लोग कामयाब रहेंगे, सच्चे लोगों को उनकी सच्चाई फ़ायदा देगी। तो इससे मुराद सच बोलने वाले भी हैं, झूठ से बचने वाले, और इससे मुराद मुसलमान होकर दीन इस्लाम के तकाज़ों को पूरा करने वाले, अल्लाह और अल्लाह के रसूल का कलमा पढ़कर अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अहकामात पर अमल करने वाले, ये भी इससे मुराद है। और यहाँ ये मुराद है ज़्यादा, यहाँ सिर्फ सच बोल देना काफ़ी नहीं है ज़बान से, यहाँ पूरी ज़िंदगी इंसान की सच्चाई पर मबनी हो। इसलिए सैयदना इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने इसकी तफसील ये की है, वो कहते हैं यहाँ सच्चाई से मुराद तौहीद है। मुवाहिद देखें अल्लाह, मैंने कहा यहाँ सच्चाई से मुराद है अल्लाह के अहकाम पर अमल करना और अल्लाह और रसूल के अहकाम, और अल्लाह और रसूल का सबसे अहम हुक्म और सबसे पहले जिस हुक्म जो हुक्म दिया जाता है और जिस पर अमल करने का तकाजा किया जाता है वो तौहीद है। सैयदना इब्ने अब्बास कहते हैं यहाँ सच्चाई से मुराद तौहीद है, यानी आज के दिन मुवाहिदीन को तौहीद पर अमल करने वालों को उनकी तौहीद फ़ायदा देगी। सबसे बड़ा सच्चा वो है जो तौहीद पर है। देखें अल्लाह से वादा किया था ना हमने, वादा अलस्त में अल्लाह ने पूछा था मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ, तो लोगों ने कहा था क्यों नहीं, अल्लाह हमारे रब हैं। तो अब ये हमने अल्लाह से वादा करके अब इस वादा को पूरा करना है दुनिया के अंदर तौहीद पर अमल पैरा होकर। अगर एक बंदा दुनिया में आकर अल्लाह रसूल का कलमा ही नहीं पढ़ता, इसने तो सरी झूठ बोल दिया जो अल्लाह से वादा किया। और एक इंसान कलमा पढ़कर फिर उसका पास ना रखे और इंसान कुफ्र शिरक की बातें करे तो इससे बड़ा झूठा कौन है? तो सैयदना इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से इसकी तफसीर में मरवी है, वो फरमाते हैं कि यहाँ सच्चाई से मुराद तौहीद है, मुवाहिदीन लोग हैं। यानी अगर एक बंदा तौहीद पर नहीं है तो वह आखिरत में कामयाब नहीं हो सकता, चाहे वो दीगर जितने मर्जी अमाल कर ले। सबसे पहले तौहीद, फिर दीगर अमाल। लहुम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहारु खालिदीन फीहा अबदा, इन लोगों के लिए बगात हैं जिनके नीचे से नहरें बहती हैं, खालिदीन फीहा, वो उनमें हमेशा हमेशा रहेंगे, अबदा हमेशा हमेशा। तो नेक लोगों का, मुवाहिदीन का
तौहीद पर अमल पैरा लोगों का अल्लाह के यहाँ बहुत बड़ा अजर है। बागात हैं जिनके नीचे से नहरें बहती हैं, जिनमें वो हमेशा हमेशा रहेंगे। वक्ती इनाम नहीं है, बहुत बड़ा इनाम है और वो दायमी है। रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन, अल्लाह उनसे राज़ी और वो अल्लाह से राज़ी। यानी एक इनाम तो मुआहिदीन का ये है कि अल्लाह उनको बागात में दाखिल करेंगे जिनके नीचे से नहरें बहती हैं, और ये इनाम जो इतना बड़ा इनाम है बागात की सूरत में, तो ये इनाम वक्ती नहीं है, ये हमेशा हमेश के लिए खालिदी नफी है अबद है। और फिर ये इनाम छोटा है, इससे बड़ी चीज़ क्या है? अल्लाह की रज़ा। अल्लाह फिर ऐसे लोगों से कभी नाराज़ नहीं होंगे, और इससे बड़ी सआदत कोई नहीं है। जन्नत की सारी नेमतें अल्लाह की रज़ा से कमतर हैं। इंसान को जन्नत की सारी नेमतें मिल जाएं, अल्लाह की रज़ा ना मिले तो कुछ भी नहीं मिला, तो बल्कि अल्लाह की रज़ा ना हो तो जन्नत की नेमतें भी नहीं मिलेंगी। तो बहरहाल जन्नत की सारी नेमतें वो ज़ाहिरी नेमतें हैं, उन सब नेमतों से बढ़कर अल्लाह की रज़ा, और फिर उससे भी बढ़कर अल्लाह रब्बुल आलमीन का दीदार है, जिसका दिगर अहादीस मुबारका से पता लगता है। तो अल्लाह ताला ने जन्नत की नेमतों का ज़िक्र किया है, फिर उनकी हमेशगी का ज़िक्र किया है, फिर अल्लाह ने अपनी रज़ा का ज़िक्र किया है कि अल्लाह इन लोगों से राज़ी और ये अल्लाह से राज़ी। तो ये ऐसी इतनी बड़ी नेमत है अल्लाह की रज़ा की, जन्नत की नेमतें इसके सामने हेच हैं। अल्लाह ताला कुरान करीम में सूरह तौबा में फरमाते हैं, वअदल्लाहु अल्मुमिनीना वल्मुमिनाति जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार, सूरह तौबा आयत नंबर 72। अल्लाह फरमाते हैं, अल्लाह ने वादा कर रखा है उन लोगों से जो ईमान लाए, जिन्होंने नेक अमल किए, जो अल्लाह ने मोमिन मर्द और औरतों से वादा किया है, जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार, उन बागों का जिनके नीचे से नहरें बहती हैं, खालिदीन फीहा, वो उनमें हमेशा हमेशा रहेंगे, वो मसाकिन तय्यिबतन फी जन्नति अदन, और पाकीज़ा घर हैं जन्नत अदन में, वरिद्वानुम मिनल्लाहि अकबर, और अल्लाह की रज़ा ये ज़्यादा बड़ी नेमत है, ये ज़्यादा बड़ी चीज़ है। यानी अल्लाह की रज़ा ये जो जन्नत की सारी नेमतें हैं उन तम वो तमाम नेमतें कम तर होंगी, अल्लाह की रज़ा जो हासिल होगी वो ज़्यादा बड़ी होगी। हदीस मुबारक में आता है कि अल्लाह ताला जन्नती लोगों से पूछेंगे, तो ये सही बुखारी की हदीस है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सैयदना अबू सईद खुदरी की हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह यकूलु लिअहलिल जन्ना, अल्लाह ताला अहले जन्नत से कहेंगे, या अहलल जन्ना, ए अहले जन्नत, यकूलून, वो कहेंगे, लब्बैक रब्बना वसअदैक, ए हमारे रब हम हाजिर हैं। तो अल्लाह फरमाएंगे, हल रज़ी तुम, क्या तुम राज़ी हो? तो वो जन्नती कहेंगे, वमा लना ला नरज़ा, हमें क्या है कि हम राज़ी क्यों ना हों? वक़द आतैतना मा लम तुअति अहदन मिन खल्क़िक, आपने हमें वो कुछ दे दिए है जो आपने अपनी मखलूक में से किसी को नहीं दिया। आपने हमें जन्नत की इतनी नेमतें दे दी हैं कि आपने अपनी मखलूक में अहले जन्नत के अलावा वो नेमतें कभी किसी को नहीं दी, तो हम राज़ी क्यों ना होंगे? तो अल्लाह फरमाएंगे, अना उअतीकुम अफ़ज़ल मिन ज़ालिक, मैं तुम्हें इससे भी ज़्यादा देना चाहता हूँ। तो वो कहेंगे, या रब्बी, ए रब, अय्यु शैइन अफ़ज़ल मिन ज़ालिक, जन्नत की नेमतों से बड़ी चीज़ क्या हो सकती है? तो अल्लाह ताला फरमाएंगे, उहिल्लु अलैकुम रिज़वानी, मैं तुम्हारे ऊपर अपनी रज़ा को हलाल कर देता हूँ, फ़ला असख़तु अलैकुम बादहु अबदा, इसके बाद मैं तुम पर कभी नाराज़ नहीं होऊँगा। तो ये जो अल्लाह की रज़ा है जो अहले जन्नत को नसीब होगी, तो ये अहले जन्नत के लिए जन्नत की तमाम नेमतों से बढ़कर होगी, और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीदार, वो सबसे बड़ी नेमत है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह फरमाएंगे कि ऐ ईसा, ये वो दिन है जिस दिन सच्चे लोगों को उनकी सच्चाई फ़ायदा देगी, यानी मुआहिदीन को उनकी तौहीद फ़ायदा देगी, और इन लोगों के लिए बागात हैं जिनके नीचे से नहरें बहती हैं, खालिदीन फीहा अबदा, हमेशा हमेशा रहेंगे उसमें, हमेशा हमेशा। रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन, अल्लाह उनसे राज़ी और वो अल्लाह से राज़ी। देखें,
अल्लाह अहले जन्नत से राज़ी होंगे, सिर्फ अल्लाह अहले जन्नत से राज़ी नहीं होंगे, अहले जन्नत भी अल्लाह से राज़ी होंगे, अहले जन्नत भी खुश होंगे। यानी अल्लाह सिर्फ राज़ी नहीं होंगे, अल्लाह अहले जन्नत को राज़ी करेंगे भी। अहले जन्नत के दिल में कभी ये ख्याल नहीं आएगा कि फ़लाँ हमें नेमत कम मिली है, फ़लाँ नेमत हमें कम मिली है, हमें फ़लाँ नेमत क्यों नहीं मिली। देखिए जो अहले जन्नत हैं उनके भी दर्जात हैं, जो ऊपर के दर्जात हैं उनमें नेमतें ज़्यादा हैं, सीधी सी बात है, और जो नीचे के दर्जात हैं उनमें वो नेमतें नहीं हैं। लेकिन वहाँ किसी जन्नती के दिल में ये ख्याल नहीं आएगा कि हमें ऊपर वाले लोगों की नेमतें हासिल हो जाएं, वहाँ किसी के दिल में किसी और चीज़। तो यानी अल्लाह उनसे राज़ी भी होंगे और अल्लाह उन्हें राज़ी करेंगे भी। जन्नत के दर्जात हैं, जिन दर्जात में अम्बिया रसूल हैं, आम मोमिन तो उन दर्जात में नहीं होंगे, लेकिन अल्लाह उनसे राज़ी होंगे और अल्लाह उन्हें राज़ी करेंगे भी। और इन लोगों की अलामत ये होती है कि सिर्फ ये आखिरत में अल्लाह से राज़ी नहीं होते, ये लोग दुनिया में भी अल्लाह से राज़ी होते हैं, सिर्फ आखिरत में अल्लाह इनसे राज़ी नहीं होते और ये अल्लाह से राज़ी नहीं होते, दुनिया में भी अल्लाह से राज़ी होते हैं। क्या मतलब दुनिया में अल्लाह से राज़ी होना? देखिए दुनिया किसी के लिए जन्नत तो नहीं बन सकती। अल्लाह ताला ने सहाबा किराम की फजीलत बयान की है दुनिया के अंदर, कि दुनिया के अंदर ये अमल करते हैं और अल्लाह इनसे राज़ी और वो अल्लाह से राज़ी। यानी जन्नत के अंदर तो हर को अल्लाह हर एक को राज़ी कर देंगे, जन्नत के अंदर तो किसी के दिल में किसी के बारे में कोई बुग़्ज़ कोई कीना नहीं होगा, कोई ऐसी चीज़ दुनिया में होगी भी तो अल्लाह जन्नत में निकाल देंगे। जन्नत के अंदर कोई ये तकाजा नहीं करेगा कि मुझे ऊपर के दर्जे में भेज दिया जाए और फलां की नेमतें ज़्यादा हैं मेरी कम। नहीं, मैं बात अर्ज़ करने लगा हूँ कि जन्नत में तो अल्लाह राज़ी कर देंगे, अल्लाह दुनिया जन्नत में अल्लाह फरमाते हैं वनज़ाना माफ़ी सुदूरिहिम मिन गिल्लिन, हम उनके सीनों में अगर कोई गिल है भी किसी के बारे में वो निकाल देंगे। दुनिया के अंदर मुसलमानों के दिल में भी कीना आ जाता है, मुखालफत आ जाती है, दुनिया आजमाइश का घर है। जन्नत में अल्लाह ताला ये तमाम चीज़ें दिलों से निकाल कर अल्लाह जन्नत में दाखिल करेंगे। तो ये किन के लिए जन्नत में अल्लाह की रज़ा है कि अल्लाह भी उनसे राज़ी और अल्लाह से भी राज़ी? तो ये उन लोगों के लिए है जो दुनिया में भी अल्लाह उनसे राज़ी और वो अल्लाह से राज़ी। यानी अल्लाह दुनिया में उनके अमाल से राज़ी कि अल्लाह उन्हें जन्नत में अल्लाह की अपनी नेमतें देंगे और अल्लाह जन्नत में उनको राज़ी भी करेंगे, लेकिन ये लोग दुनिया में भी अल्लाह से राज़ी थे। क्या मतलब? यानी दुनिया में अल्लाह की आजमाइशें थी। देखिए दुनिया जन्नत नहीं बन सकती कभी। अगर दुनिया जन्नत नहीं बन सकती, आप ये कहें नहीं एक बंदा नेक हो जाएगा तो उसके लिए दुनिया जन्नत बन जाएगी, नहीं, एक बंदा जितना अल्लाह से करीब होता रहता है उतनी आजमाइशें बढ़ती रहती हैं। लेकिन अहले ईमान की ये सिफ्त है कि अहले ईमान राज़ी बरज़ा इलाही होते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रज़ा पर वो राज़ी होते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तकसीम पर वो राज़ी होते हैं। यानी कनात मुराद है, उनमें कनात होती है, यानी अल्लाह ने जो उन्हें दिया होता है दुनिया के अंदर, अल्लाह ने उन्हें माल दिया हो, नेमतें दी हो, अल्लाह का शुक्र अदा करते नहीं थकते। और अगर अल्लाह ने उन पर आजमाइश डाली हो, दुनिया में तंगी हो, रिज़्क की फरावानी ना हो, तो वो सब्र करते हैं, जो अल्लाह ने उन्हें दिया है वो उस पर कनात का मुजाहरा करते हैं, वो फिर भी अल्लाह से राज़ी रहते हैं, वो उनके ज़बान पे अल्लाह का शिकवा नहीं होता। ज़ालिक अल फौज़ुल अज़ीम, बहरहाल यहाँ जन्नत की बात हो रही है, ये बहुत बड़ी कामयाबी है, असल कामयाबी यही है। लिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्ज़ि वमा फ़ीहिन, अल्लाह के लिए ही है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है। वमा फ़ीहिन, और अल्लाह के लिए आसमानों ज़मीन की बादशाहत है और जो इनके दरमियान है। आसमानों ज़मीन की बादशाही अल्लाह की है और जो कुछ आसमानों ज़मीन के दरमियान है, हर चीज़ अल्लाह की है, हर चीज़ का इख्तियार अल्लाह का है, हर चीज़ पर अल्लाह की बादशाही है और हर चीज़ अल्लाह की है। ज़मीन व आसमान की बादशाहत भी अल्लाह के पास है और ज़मीन व आसमान की हर चीज़ की। तो ज़मीन व आसमान हो या ज़मीन व आसमान की हर नेमत हो, हर चीज़ हो, तो ये अल्लाह की बादशाहत में है, ये अल्लाह की मिल्कियत है, ये अल्लाह की मीरास है। यहाँ है लिल्लाहि मुल्कु समावाती वल अर्दी वमा फीहिन,
बाज आयात में है लिल्लाही माफी समावाति वल अर्दी व माफी हिन, यानी यहाँ मुल्क है कि अल्लाह ही के लिए है। पहले देखिए असल इबारत ये थी, ये होनी चाहिए थी, अगर आम अरबी इबारत देखें तो मुल्क समावाति वल अर्दी लिल्लाह होना चाहिए था। लिल्लाह का मकाम अरबी जुमले में बाद में है क्योंकि ये खबर से मुताल्लिक है, तो इसको बाद में आना चाहिए, लेकिन जब ये पहले आ गया तो कल माने में हसर पैदा हो गया। लिल्लाही सिर्फ अल्लाह के लिए है मुल्क समावाती वल अर्दी व मा फीहिन, आसमान व ज़मीन की बादशाहत और जो इन दोनों के जो इनके दरमियान है, आसमान व ज़मीन और इनमें मौजूद हर चीज़ की बादशाहत अल्लाह के पास है, यानी अल्लाह हर चीज़ का मालिक है, हर चीज़ का खालिक है, हर चीज़ पर अल्लाह हाकिम है और हर चीज़ अल्लाह की मिल्कियत है। तो यहाँ अल्लाह ने फरमाया, यहाँ अल्लाह ने हसर के साथ फरमाया कि सिर्फ अल्लाह ही ज़मीन व आसमान और उसमें हर चीज़ के मालिक है। दूसरी आयत में अल्लाह फरमाते हैं कि ज़मीन व आसमान और उसमें हर चीज़ जो भी है लिल्लाही मा फिस समावाति वल अर्ज़, जो कुछ आसमान व ज़मीन में है और जो इनके दरमियान है वो अल्लाह के लिए है। और अल्लाह ये भी फरमाते हैं कि वलिल्लाही मीरासु समावाति वल अर्ज़, कि अल्लाह के लिए आसमान व ज़मीन की मीरास है, तो आसमान व ज़मीन और इनमें मौजूद हर चीज़ ये अल्लाह की मिल्कियत है, अल्लाह के लिए है, अल्लाह की है और अल्लाह की मीरास है। और मैंने बताया लिल्लाही चूँकि पहले आया तो इसके अंदर हसर है, तो हसर का मतलब ये है कि ये चीज़ें सिर्फ अल्लाह की हैं, इनके निस्बत अल्लाह के अलावा किसी और की तरफ नहीं करनी चाहिए। ये नहीं कहना चाहिए कि अल्लाह के अलावा कोई और भी वारिस है आसमानों का, ज़मीन का और आसमानों ज़मीन में मौजूद अशिया का, अल्लाह के अलावा कोई और भी मालिक है आसमानों ज़मीन और इनके दरमियान जो भी मखलूकात हैं, अल्लाह ही खालिक है, अल्लाह ही मालिक है, अल्लाह ही वारिस है। मैंने इसलिए वजाहत की है कि हमारे यहाँ बाज़ जगहों पर लिखा होता है अल्लाह नबी वारिस, तो ये जुमला गलत है, ये शिर्किया जुमला है, अल्लाह नबी वारिस नहीं है, सिर्फ अल्लाह वारिस है। अल्लाह फरमा जब जहाँ अल्लाह ताला ने कुरान करीम में खर्च करने का हुक्म दिया तो वहाँ अल्लाह ताला फरमाते हैं वमा लकुम अल्ला तुनफिकू फी सबीलिल्लाह वलिल्लाह मीरासुस समावाति वल अर्ज़, तुम्हें क्या हो गया तुम अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं करते, हालांकि अल्लाह के लिए है, अल्लाह के लिए मीरास है आसमान व ज़मीन की। यानी अल्लाह ताला जो तुमसे मांग रहे हैं, जो अल्लाह ताला तुम्हें सदका खैरात की बात कर रहे हैं, वो इसलिए नहीं कर रहे कि अल्लाह के पास है नहीं, वो तो असल में अल्लाह तो मांग ही नहीं रहे, अल्लाह तो कहते हैं कि गरीब पर खर्च करो, लेकिन अल्लाह ने उसको कहा है कि तुम गरीब पर खर्च करते हो गोया कि अल्लाह को तुम कर्ज़ देते हो, तो अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह को कर्ज़ देने का मतलब ये नहीं अल्लाह को कर्ज़ की ज़रूरत है, ज़मीन व आसमान की मीरास और ज़मीन व आसमान की हर चीज़ की मीरास अल्लाह की है। इन्ना नहनु नरिसुल अर्ज़ व मन अलैहा, बेशक हम ही ज़मीन के भी वारिस हैं और ज़मीन पर जो कुछ है हर चीज़ के वारिस हम हैं, तो ज़मीन व आसमान की हर चीज़ अल्लाह की मीरास है, अल्लाह की मिल्कियत है, अल्लाह की तख्लीक है और अल्लाह के अलावा कोई और इसमें शरीक नहीं है। अगर अल्लाह के अलावा किसी और को शरीक किया जाए वारिस होने में, मालिक होने में, खालिक होने में, निज़ाम चलाने में, तो ये अल्लाह की सिफात में किसी को शरीक करना होगा जो शिर्क है। वहू अला कुल्ली शयइन क़दीर, और अल्लाह हर शय पर कुदरत रखते हैं, अल्लाह हर शय पर कादिर है, जो अल्लाह करना चाहते हैं वो अल्लाह ताला करते हैं। चलें जी, हमारी आज सूरह माईदा ख़त्म हो गई है, तो इस